बच्चे को सर्दी जुकाम और कफ हो गया है सीने में, तो उसको कैसे दूर किया जाए। तो चलिए देखते हैं, जो नानी ने जो नुस्खे बताई हैं उन्हीं को हम फॉलो कर रहे हैं। जो मेरे बच्चे हैं, यदि उन्हें सर्दी जुकाम हो जाता है तो हम नानी के ही नुस्खे फॉलो करते हैं। तो क्या करना है, एक पेन लेना है, उसमें थोड़ा तेल डालना है, आपको सरसों का तेल रहेगा, और 3-4 कपूर की टिकिया लेनी है और उसमें डाल देना है और हल्दी डालना है। पर याद रखिए कि जब तेल गर्म हो जाए, थोड़ा गुनगुना हो, ठंडा हो जाए, उसके बाद ही आपको कपूर की टिकिया और हल्दी डाल के धीरे धीरे चलाना है, ठंडा होने देना। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि तेल गर्म हो गया है तो क्या होता है, आग पकड़ लेता है, तो उससे कपूर और हल्दी जल जाती है। तो आपको थोड़ा ठंडा होने देना है, फिर कपूर की टिकिया डालनी है और फिर ठंडा होने के बाद उसको अप्लाई करना है। तो चलिए देखते हैं कि नानी कैसे बच्चों की मालिश कर रही है, और जो हमने बनाए हैं कपूर वाली विक्स जो हमने तैयार की है वो नानी कैसे लगा रही हैं। तो देखो नानी जो कर रही है, पैर के पंजों पे लगा रही है, बच्चों के पंजों पे लगाना है, और जो नाक है बच्चों के, अपने हाथ में थोड़ा सा तेल रफ कर लीजिए और बच्चों के नाक के सामने लेके जाना है और बच्चों को थोड़ा सुंगाना है, और थोड़ा नाभि के आजू बाजू गोल सर्कल के फॉर्म में आप लगा दीजिए और थोड़ा सीने पे लगाना है। तो पैर के तलवे पे और हाथ के पंजों पे आप जरूर यह अप्लाई कीजिए, तो बच्चों की सर्दी खांसी जुकाम एकदम से दूर हो जाएगी। अब दूसरा नुस्खा देखिए कि दूसरे नुस्खे में क्या करना है। यदि आपके पास यह नहीं कर पाओ, समय पे कपूर उपलब्ध नहीं है या सरसों तेल उपलब्ध नहीं है, तो आप क्या कर सकते हो, अजवाइन की पोटली बना के रख सकते हो। तो अजवाइन की पोटली कैसे बनानी है, आपको तवे को गर्म करना है, उसमें थोड़ी सी अजवाइन डालनी है, अजवाइन को थोड़ा रोस्ट करना है, उसके साथ ही आपको 3-4 लौंग डाल देनी है और 3-4 लहसन की कड़ी आपको छिलना है, बारीक बारीक चॉप कर लेना है और तवे पे डाल के तीनों को अच्छा सा सेक लेना है। जब सेक लिए ठंडा हो जाए तो आपको क्या करना है, काटन का एक कपड़ा लेना है, उसमें अजवाइन, लहसन और लौंग जो आपने सेके हो, रोस्ट किए हो, उसको डाल देना है और एक पोटली बना लेना है। पोटली बनाने के बाद क्या करना है, आपको बच्चे के पास लेके जाना है और बच्चे के थोड़े जो सीने में है थोड़ा सा ऐसा लगाना है, रफ करना है, बच्चे के सीने पे डिप करके ऐसा सिकाई कर देना है कपड़े के ऊपर से। पर याद रखिए, आपको देखना है कि पोटली गर्म तो नहीं, क्योंकि आपने ठंडा करके ही रखे, तो कपड़े के ऊपर से अप्लाई करना है, बच्चे के नाक के पास ले जाकर थोड़ा सुंगा देना है ताकि गर्माहट मिले, और उसके फिर सिराने के बाजू में, मतलब सर के साइड में आपको रख देना है। तो इससे क्या, तीसरा घरेलू नुस्खा यह है कि आपको क्या करना है, एक पैन में सरसों का तेल लेना है और उसमें थोड़ी अजवाइन डालना है और लहसुन की करी डालना है, चॉप करके लहसुन की करी डालना है और उसको गर्म कर लेना है, और गर्म करने के बाद उसको ठंडा कर लीजिए और बच्चे पे अप्लाई करना है। तो पैर के जो तलवे है और हाथ के जो पंजे है उस पर आपको अप्लाई करना है, थोड़ा पैर पे लगा सकते हैं, नाभि के आजू बाजू लगा सकते हैं बच्चों को। तो जब बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम हो रही है तो याद रखिए कि जब आप यहाँ अप्लाई कर रहे हैं तो पंखा बंद करके ही अप्लाई करना है और बच्चे को फुल कपड़े पहनाना है। और जब बच्चे को आपने पैरों पे अच्छे से लगा दिए, पैर के तलवे पे अच्छे से लगा दिए, हाथों में लगा दिए, उसके बाद बच्चे को अच्छे गर्म कपड़े से रेप कर देना है, लपेट देना है बच्चे को और बच्चे को सुला देना है। तो उस समय आपको पंखा चालू, फैन ऑन नहीं करना है, और बच्चे को गर्म कपड़े उपाय आपके किचन में ही उपलब्ध होते हैं। तो क्या करना है, जो लहसुन होता है, लहसुन को लेना है और उसको छिल लेना है, और उसकी जो कलियां होती है लहसुन की, उसकी एक माला बनानी है आपको। धीरे धीरे एक माला बना लीजिए और उसमें 8 से 10 लहसुन को रखिए माले में, और याद रखिए कि धागा इतना लंबा ना हो ताकि बच्चे खींच सके। तो और याद रखिए वह कपड़े के ऊपर होना चाहिए। यदि लहसुन की कड़ी तो आप अंदर रखेंगे तो वो गर्म होता है, तो क्या होता है उसमें रेड रेसेस आ सकते हैं। तो कपड़े के ऊपर रखनी है वो माला, और जब माला पहनाएंगे तो बच्चे को छींक आएगी, तो जो कफ जमा माला बना निकल जाएगा और बच्चे को रिलीफ मिल जाएगा। तो आप क्या उपाय करते हैं अपने बच्चे के लिए, जब बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम होता है तो कौन सी घरेलू रेमेडी अपनाते हैं आप, तो जरूर कमेंट्स में बताना कि आप इसमें से कोई रेमेडी करते हैं, घरेलू होम रेमेडी, या फिर आप कुछ दूसरा नुस्खा अपनाते हैं अपने बच्चे के लिए। तो आप जरूर से कमेंट्स में बताएं। ओके, बाय बाय।